बार बार आदिवासी समाज जल जंगल जमीन के लिए लड़ता है और पेशा कानून के लिए भी लड़ रहा है, लेकिन पेशा कानून जब लागू करने के लिए आदिवासी मंच में रहते हैं तो कुर्मी महतो लोग उस पेशा कानून का विरोध करते हैं। क्या बोलना चाहिए? आज निश्चित तौर से आदिवासी का विरोध जो है शुरू से कुर्मी महतो लोग करते आए हैं और जो है अभी आदिवासी को कोल कुकुर बोलते हैं और कोल कुकुर बनने के लिए वो लोग काफी बेताब है। आज के दिन में रेल टेका कर रहे हैं कि पूरे मतलब है कि रेल परिचालन को बाधित कर दिया है, करोड़ों का राजस्व का नुकसान हो रहा है और आज उसी का विरोध करने के लिए आज हम लोग राजभवन के समक्ष एक दिवसीय धरना रखे हैं ताकि आदिवासी समाज किसी भी हाल में कुर्मी समाज को आदिवासी बनने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि जो कुर्मी का इतिहास है वो किसी भी तरह से आदिवासियों से मेल नहीं खाता है। और जो है आज हम लोग आदिवासी समाज के इतने जो है शहीद लोग हैं जो अपने सीने पे गोली खाए हैं, चाहे खरसवां गोली कांड है, गुआ गोली कांड है, या भगवान बिरसा मुंडा के आंदोलन है, या सिद्धू कानू का आंदोलन है, या वीर बुद्धू भगत का आंदोलन है। आदिवासी हमेशा से आज़ाद भारत से पहले सीने में गोली खाते हैं, या तो महाभारत काल हो, रामायण काल हो, या तो मुगलों से लड़ाई करना हो, या भारत देश का आज़ाद करना हो, झारखंड को अलग करना हो, तो हर समय मतलब हर युग में आदिवासी शहादत दिया है और उससे लोग कहता है कि 65,000 साल मतलब कुर्मी का इतिहास रहा है। मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपका 65,000 साल अगर इतिहास है तो आदिवासी 65,100 करोड़ वर्ष पुराना है, चूँकि आदिवासी आदिकाल से जब से धरती में आए हैं तब से जो मनुष्य था वो आदिवासी था। और वर्ण व्यवस्था जो है ये तो राजा राम मोहन रॉय जब आए, जब यहाँ पे जब वर्ण व्यवस्था आया तब जो कोयरी, कुम्हार, महतो, धोबी, चमार, कहार ऐसे का निर्माण किया। ये फर्जी लोग जो है फर्जी इतिहास बना करके जो है ये आदिवासी बनना चाह रहे हैं और उस समय अभी तक ये लोग को इतिहास गणित कुछ पता नहीं है। जयराम महतो जी जब से जो है विधायक बने हैं इस लोग का राजनीतिक महत्वाकांक्षा जागी है। ये लोग को लग रहा है कि मुख्यमंत्री कैसे बने जाए, मतलब झारखंड को कब्जा कैसे करेंगे। तो इन लोग सोचा कि हम लोग पूरे समुदाय एसटी में शामिल हो जाएंगे, चूँकि एसटी का जो लाभ है, मुखिया है, सरपंच है, एमएलए है, विधायक है, सब में हम लोग काबिज करेंगे और जो हम लोग संवैधानिक पदों पर जाएंगे ताकि यहाँ का जो एसटी जो मुख्य जो आदिवासी है उसको हक में कैसे सेंधमारी करें, इसके लिए इन लोग एड़ी चुट्टी एक कर दिए हैं। लेकिन हम बता देना चाहते हैं कुर्मी समाज के लोगों को कि अभी तो आदिवासी बेटियों से आप लोग नहीं सक रहे हैं और जब आदिवासी जग जाएगा तो आपका क्या हाल होगा। इसलिए कुर्मी जो है आदिवासी बनने का सपना छोड़ दे, जहाँ है वहाँ रहे, फिर से हम लोग आदिवासी कुर्मी भाई भाई रहेंगे और नहीं तो फिर से यहाँ पर वही होगा जो भगवान बिरसा मुंडा किया, वीर बुद्धू भगत ने किया। फिर से यहाँ जो है आप ऐसा मतलब राजनीति हो रहा है जैसे कि यहाँ नेपाल और मणिपुर बनाने में लोग लगे हुए हैं। और मैं कहना चाहता हूँ अभी झारखंड को शांत करने में जो है ये लोग का बहुत बड़ा हाथ है, जो कि सरकार को समझना होगा और जो है इस तरह जो भी करे इसमें आज जो रेल टिक्का डहर छिका कर रहे हैं ऐसे लोगों पर FIR होना चाहिए ताकि जो लोक संपत्ति का नुकसान हुआ है, लोक परिसंपत्ति भंग हुआ है, इसको लेकर के इसमें कानूनी कार्रवाई होना चाहिए। यदि कानूनी कार्रवाई नहीं, दादा एक सवाल हम कह रहे हैं कि आदिवासी समाज जब भी जल जंगल जमीन के लिए लड़ता है तो उसके ऊपर FIR होता है, लेकिन कुर्मी समाज जब भी कोई भी आंदोलन करते हैं तो उनके ऊपर FIR नहीं होता है। उस विषय में थोड़ा बताएं। सरकार गलत फहमी में है, लगता है कि जो है कुर्मी हमको वोट देगा तभी हम लोग जीतेंगे। आदिवासी इतने संख्या में है कि आदिवासी बना भी सकता है सरकार और गिरा भी सकता है। तो इसीलिए ये भ्रम में है कि जो है कुर्मी के वोट से ही हम लोग जीतेंगे। आप देखे होंगे कि आदिवासी विधायक मंत्री भी कुर्मी बनने के लिए उसमें साइन कर दिए हैं कि हम लोग तरफ से आप लोग ओके हैं, आप आदिवासी का। लेकिन हम धन्यवाद देते हैं आदिवासी
आदिवासी माताएं बहने को, आदिवासी समुदाय के लोग ये अपने हक अधिकार को वो लोग जान रहे हैं और यहाँ राजभवन के समक्ष एक दिवसीय धरना दे रहे हैं कि किसी भी हाल में हम लोग आदिवासी बनने नहीं देंगे। लेकिन जो मंत्री विधायक एसटी अनुसूचित जनजाति का मलाई खा करके बने हैं, ऐसे लोग को कोई चिंता नहीं है कि हम लोग जो है कि वो लोग को स्वीकार कर रहे हैं कि आप लोग आइए और आप लोग भी आदिवासी हैं। ऐसे में हम कहना चाहते हैं कि जब वो लोग आ जाएंगे ना तो आप लोग कहीं नजर नहीं आओगे, भीख मांगना पड़ेगा आप लोग को और आने वाले दिन में आपको आदिवासियों को जवाब देना होगा कि आपने कुर्मी जब आदिवासी बन रहे थे उस समय आप कहाँ थे।